ओके, आ जाओ भाई, नीचे आ जाओ। थोड़ा इस साइड, हाँ इस तरफ फेस कर लो। बोले अपना वो है कहाँ है? ये हमारा तो नोएडा है। गूगल कर लो आप, पता चल जाएगा। मैं नाम बता देता हूँ। कार्ड वगैरह है? गूगल पे मेरा नाम डालो, सब कुछ आ जाएगा। किस नाम पे? आप डालो विश्वास बिरमानी, डॉक्टर विश्वास बिरमानी। लो खोलो, मैं बताता हूँ। जब मैं बोलूँगा ना भाई, मेरे पीछे गिर जाइयो, मेरे ऊपर गिर जाइयो। बताया इनको गर्दन में दर्द हो रहा है। गिर जा मेरे ऊपर गिर जा बस। हाँ छोड़ दे, शरीर को ढीला छोड़ दे। नहीं यहाँ से पकड़ के रख, सर नीचे रख। हाँ बस छोड़ दे। कांवड़ यात्रा है ये, कंधे पे कांवड़ लेके चलने की वजह से, यात्रा की वजह से ये बहुत यहाँ पे रख लो। गर्दन में दर्द आ जाएगा। दोनों पास में। हाँ। सर झुका ले, गहरा सांस ले, छोड़ दो, गहरा सांस ले। स्वाभाविक है कि ऐसी परिस्थितियों में चलना, कांवड़ लेके अपने कंधे के ऊपर, जिनको कंधे में दर्द पैदा कर सकता है। तो अब अचानक से हम लोग भी यहाँ पर कम संसाधनों में हैं। सीधा लेट जाओ। प्रयास ये है कि भोले की सेवा करें। पैर उस तरफ, पैर उस तरफ। अपने बारे में समझ लिया। एकदम से कमर बोली टाइट, एकदम कमर बोली टाइट। तो जो हमारे से थोड़ी तकलीफ होगी, चलने वाले ये लो भाई, ये सारा बायोडाटा आ जाएगा मेरा। ये आ गया गूगल पे। अरे जब फेसबुक पे हो आप? फेसबुक पे खोलो, सारे वीडियो दिख जाएंगे फिर आपको। क्या लगा क्या तेरे को? हाँ कुछ हुआ आराम। हाँ आराम में क्या हुआ, क्या था उस टाइम? चटकी वो कमर चटक गई थी? कितनी चटकी थी? सही चटकी थी, सही चटक गई थी। ठीक है भाई, सीधा लेट जा, सीधा लेट जा यार, सीधा। ऐसे। हाँ पीछे आ जा, ऊपर आ जा मेरे पास, ऊपर आ जा, और ऊपर आ जा। नहीं कुछ नहीं करा अभी। देख तेरे को कोई वो तो नहीं आ रहा ना, मसला उसका, अंधेरा तो नहीं आ रहा, चक्कर तो नहीं आ रहा? ये भी सही है मामला। बैठ जाओ, मुझे क्या है, बैठ जाओ, पैर लटका के बैठ जा, आगे आ जाइए। तो आभारी हूँ। सीधे हो जाए भाई, ढीला छोड़ दो बॉडी, गहरा सांस ले लो। इस तरफ मुंह करके इस तरफ खिसक जा थोड़ा। ऐसे लेट जाओ, ऐसे। हाँ साइड लाइन में। इधर कर लूँ। हाँ ऐसे लेट जा, ऐसे लेट जा। आगे है थोड़ा सा, सीधा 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 सीधा। अबे सीधा सीधा। ये आगे आ जा, साइड लाइन में, करवट में आ, आगे। दूसरी तरफ लेट जा, इस तरफ इस तरफ इस तरफ। बीमारी नहीं समझते, ये उनकी आस्था है। साइड लाइन में आ जा भाई, साइड लाइन में जो शहर के चुनौतीपूर्ण काम को ये करता है। सीधा। भगवान कृष्ण की असली होता है। गहरा सांस ले जरा। चल के आ देख क्या लग रहा है। हो गया, ओके सेट हो गया। चल के आ देख क्या लग रहा है। जय भोले, जय भोले।
सॉरी, थोड़ा हाथ भी हिला ले ऐसा। ऐसे हो गया सेट। सेट हो गया मामला, फिट हो गया। जय बोले। तो निकाल 5100 रुपये फिर बोले। अब 5100 रुपये निकाल, फिट हो गया।